जगह की फिटिंग आ जाए तो उसके जॉइंट के बारे में आपके लिए समझाता हूँ मैं। यह है एल्बो। तो आपको कभी भी जॉइंट लगाना पड़े तो इसको इस तरीके से पुश कर लें। पुश कर कर इसको देख लें अंदर की धारी पर ये फुल पुश हो गया या नहीं हुआ है। उसके बाद में ये आता है इसकी मशीन पंच इसका, इसको यूं करके लगाएंगे आप इसको यूं करके लगाएंगे और सही करके इसको धारी देख लें इसकी बैठ रहा है या सही नहीं बैठ रहा है फुल तरीके से। उसके बाद में इसको आप पंच करेंगे तरीके से। ये पंच कर दिया, ये खुल गया। अब इसके बाद में आप देख रहे हैं ये फुल पुश हो गया है, कोई सोलवेंट नहीं इसमें, कुछ नहीं, और कोई लीकेज के बहुत कम चांस रहते हैं, लीकेज होती नहीं है। ये इसकी मशीन है। जब तक ये फुल पुश नहीं होगी पाइप में खुलेगी नहीं। ये अब इस तरीके की हो गई, अब इसे खोलेंगे नहीं खुलेगी ये फुल तरीके से। अब ये फुल दबा देंगे इसको हम, अब खुल जाएगी। अब खुल गई, फुल दबा दी। ये बस यही है, बहुत ईजी है ये।